हमारे जब मैं यहाँ आता हूँ तो हमारे खेतन पे जगह जगह लोगों ने छोटी छोटी झोंपड़ी बना रखी है। खेतन पे है छोटी छोटी झोंपड़ी बना रखी है, काय के लिए? रखवारी के लिए, है ना। तो रखवारी के लिए झोंपड़ी बना रखी है। और उन झोंपड़ियों में कौन जाते हैं? जो हमारे बड़े बूढ़े होते हैं। वैसे रखवारी के लिए हष्टपुष्ट व्यक्ति होना चाहिए कि मरे मरा है? हष्टपुष्ट होना चाहिए ना। लेकिन हमारे यहाँ मरे मराई जाता है। लेकिन मरे मराई में इतनी ताकत होते है, इतनी ताकत होते है। बोले कैसे ताकत होते मामा? बोले जब चोर आता है, जब चोर आता है तो उसे लठ थोड़ी चलाना पड़ता है। बोले चोर के लिए केवल खांसना पड़ता है, उसे ये पता लग जाए कि ये जाग रहा है ना। उसे ये पता। तो हमारे बड़े बूढ़ों की खांसी में इतनी ताकत होती है कि जिनके हाथों में राइफल है, बंदूकें हैं, असला है, कट्टा है, उनमें भगदड़ मच जाती है हमारे बड़े बूढ़ों की खांसी से, हैं। जब खांसी से वो इतना काम करते हैं और दहाड़ने लग जाए तो जाने क्या कर देंगे।